All right, guys, welcome to your Gia's birthday guidance. Let's see, आने वाला साल उसके लिए कैसा रहेगा. So you would have already watched the oracle guidance. Page of Wands, starting small, and the High Priestess. High Priestess is also very sensitive, intuitive. Thank you for the Queen of Wands. Queen of Wands was somewhere, no? Tapping into your, get your power back. Do you see this? Get your power back. All right. God's guardians, angels, Archangel Michael, spirit guards and spirit guides. थैंक यू सो मच फॉर द डिवाइन गाइडेंस एंड ब्लेसिंग्स कमिंग फॉर जिया फॉर अ बर्थडे कमिंग वन ईयर. कैसे रहेंगे उसके लिए कैन वी प्लीज नो. वी थैंक यू सो वेरी मच फॉर दिस. टॉक्सिक विचेस, ओ माय गुडनेस, टॉक्सिक विचेस. दिस इज व्हाट कार्ड. बी कॉशियस ऑफ दोज हु टेक मोर देन दे गिव. वाओ. See, it is coming so well. It is gelling so well with all the guidance जो उसको मिला है. I don't know who are these toxic people surrounding her, but yes, ये वाला कार्ड आके बता रहा है कि you have to avoid. You're very sensitive, and even if not sensitive, we have to see that we stay in a positive environment. Environment and people and relationship and situations that empower us, make us feel good, and not, you know, something that takes our power back. Power. So this is what it is. यहाँ पे I think she is surrounded with lot of negativity around. कुछ लोग तो definitely उसके आस पास हैं. I mean, I don't know if they are frenemies, but she is definitely surrounded by people. Clearly, they are toxic witches. यहाँ पे लिखा ही हुआ है toxic witch. Like, you know, एक जो toxic positivity भी हो सकती है. Frenemies जो लोग होते हैं, जो आपके साथ बैठते तो हैं साथ में, लेकिन you know they are more making you feel miserable, and they are like, you know, they say everything and then they are like, no, मेरा तो वो मतलब नहीं था, that kind of things. So sad, but she should actually avoid it. क्योंकि आपने shuffle करते वक्त वो high priestess का card देखा था ना, and high priestess is all about feeling things intuitively, and she can feel it. Why? Because she is very sensitive. She can feel the vibes. Therefore, if you feel that somebody is not good for you, stay away from them. You don't have to be showing that you are very bold and you can take the shit. You don't have to take the shit. And this ye jo card hai right there in the center of the reading hai, ye core of the reading hai. Yani ki this is something that quite possibly she is going through at this moment. Ye present ka card hai na. To ye jo cheeze is cheez ke through ja rahi hai, this card is a Give me a moment. ये 15 कौन सा नंबर होता है. All right, let's continue. तो यहाँ पे जो 15 नंबर का कार्ड आप देख रहे हैं, the 15 is the card of the devil card. यहाँ पे देखिए 15 and this is the 15 number. So she is being यहाँ पे especially अगर आप ये वाला and it always depends, जैसा कि आप जानते ही होंगे कि the which card you feel drawn to use speaks a volume about the way the reading will shape up in the card in the will shape up and what all insights will come. यहाँ पे जो devil है, यहाँ पे तो lover का angle है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखो तो इस devil का क्या है, it's a very casual setting है जहाँ पे वो कुछ लोगों के साथ बैठ के बात कर रही है. But यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे it's more like एक energy आप clearly feel कर सकते हो is of gaslighting, जहाँ पे आपके दोस्त थी आपके सामने तो अच्छा बिहेव करते हैं, बट बेसिकली दे आर गैस लाइटिंग यू. यू अंडरस्टैंड वॉट इज गैस लाइटिंग ना, जब दे आर लाइक कि एक बहुत ही सटल वे में वो आपको बुरा भला कर कह रहे हैं, मैंने कि टॉन्ट मारना आप बोल सकते हैं. तो दे आर दिस गैस लाइटिंग यू, जैसे कि हर चीज को आप पे ही ब्लेम कर देना, दैट इज गैस लाइटिंग. चलो आगे देखते हैं. वाओ, एस ऑफ कप, गुड बिगिनिंग्स फॉर हर, द एंडिंग्स एंड द बिगिनिंग्स. नाउ यू सी द हाउ द एनर्जी इज यू नो फ्लोइंग इन टू वन अनदर. यहां पे एंडिंग होगा, किस चीज का एंडिंग होगा, ये डेविल जो सराउंड किया हुआ है उसको, इस चीज की एंडिंग होगी. टॉक्सिक लोगों की एंडिंग होगी, ये टॉक्सिक विचेस जो है ना इसकी एंडिंग होगी. एंड स्टार्ट क्या होगा, बिगिनिंग, ब्यूटिफुल बिगिनिंग, एस ऑफ कप की बिगिनिंग स्टार्ट होगी. लेट मी रीड दिस फॉर यू. डू यू फील दैट इन योर हार्ट दैट्स पोटेंशियल
डू यू फील दैट इन योर हार्ट दैट्स पोटेंशियल? डू यू फील इट इन योर हार्ट? डू यू फील दैट इन योर हार्ट दैट्स पोटेंशियल डियर? ओके, सो यहां पे पोषण है. नाउ दिस पोषण व्हाट इट मींस इज कि बेसिकली इट्स अ नर्चरिंग नेक्टर. और जब टॉक्सिक लोग आपको यू नो दे आर लाइक अ वैम्पायर, दीज टॉक्सिक पीपल दे आर यू नो दे आर सकिंग योर ब्लड. तो वहां पे आपको क्या चाहिए? वहां पे आपको वही चाहिए, एक नेक्टार चाहिए जो कि एक आपको पोषित करे. आपका जितना भी इन्होंने यू नो ऑल द एनर्जी दैट दे हैव टेकन फ्रॉम यू, दिस पोर्शन. अगेन कार्ड की इमेजेस को देखो एंड हाउ सी हाउ इंटरेस्टिंग इनसाइट्स आर कमिंग इन. एस ऑफ कप दूसरा कप भी हो सकता था, लेकिन ये वाले डेक से हमको क्या इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आ रही है? दीज आर कॉल्ड द न्यूएंस्ड रीडिंग. जहां पे एस ऑफ कप का तो मीनिंग है ही, बट इसके इमेजरी से हमको एक डिफरेंट लेवल का मीनिंग पता चल रहा है. यहां पे देखो, ये सारे विचेस जो बैठी हैं, दे आर टॉक्सिक विचेस जो उसको कैसलाइट करते रहती हैं. उसको बोलते हैं ना कि आप लोगों के साथ भी अकेले रहते हो, भीड़ में भी अकेला होना, इसी को बोलते हैं. एंड दिस इज टॉक्सिक रिलेशनशिप. और यहां पे ये लोग क्या है? टॉक्सिक है. डेविल की एनर्जी को अगर ले लो तो ये डेविल क्या होता है? वैम्पायर होता है. आपका खून चूसता है. खून चूस के क्या होता है? यू आर लाइक लीविंग यू हाई एंड ड्राई. एंड व्हेन यू आर लेफ्ट हाई एंड ड्राई, यू वांट सम नरिशिंग नेक्टार. यू वांट सम यू नो सम जूस, समथिंग टू रिफ्रेश यू, रेड बुल. सो दिस इज वॉट विल नरिश यू. तो एक तरह की न्यू बिगनिंग आ रही है. अगेन यहां पे एंडिंग्स एंड बिगनिंग्स की बात हुई है, हुई है. तो यहां पे जो बिगनिंग होगा, कौन सा बिगनिंग होगा? एस ऑफ कप वाला बिगनिंग होगा. जिया के संदर्भ में, जिया के सिचुएशन में, हाउ डू यू अंडरस्टैंड इट? कि एक ऐसी बिगनिंग होगी जो कि पहले के सिचुएशंस ने जो सारा उसका खून चूस लिया था ना, एंड लेफ्ट हर फीलिंग अलोन, हाई, ड्राई, अनवांटेड, गैसलाइटेड, वो सारी चीजें उसका रिप्लेनिशमेंट होगा. यानी कि बेसिकली उसको बोल सकते हैं कि खून चढ़ेगा. तो वो वापस जो उसका खून बॉडी से निकाल लिया था, इन विचेस ने ले लिया था, वो वापस रिप्लेनिश होगा. शी विल बिकम हेल्दी. यहां से पोषण आ रहा है उसके लिए. तो किस तरह की बिगनिंग आ रही है? ब्यूटिफुल बिगनिंग. एस ऑफ कप का गुड स्टार्ट टू हर, विच विल बी वेरी, शी विल बी वेरी हैप्पी अबाउट इट. एंड दिस न्यू बिगनिंग विल बेसिकली नरिश हर, बिकॉज एक किसी तरह का बिगनिंग आ रहा है वो. चलो आगे बढ़ेंगे. ओके, नाइट ऑफ सोर्ड. बी एम्बिशियस, चेज योर एवरी ड्रीम. सबकॉन्शियस में वो बहुत कुछ करना चाहती है. ठीक है, सबकॉन्शियस में नाइट ऑफ सोर्ड है, जहां पे यू नो इफ यू सी द इमेज यू विल नो दैट शी हैज लॉट ऑफ बुक्स ऑल ओवर हर प्लेस. यहां पे भी बुक्स, यहां बुक्स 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 है. एंड नाइट ऑफ सोर्ड की एनर्जी कौन सी होती है? एक यू नो वेरी एम्बिशियस, wants to do something, wants to take action. अब यहां पे images से भी आप देख सकते हो कि she is taking action. बट ये action usual वाला जो टैरो डेक होता है उसमें आप देखते हैं कि नाइट ऑफ सोर्ड घोड़े पे सवार होके चार्ज करते हुए आगे जा रहा है. बट यहां पे क्या हो रहा है? ये सबकॉन्शियस लेवल का कार्ड है. बिसाइड्स ये रूम का सीन है. तो यहां से आपको ये समझना चाहिए कि यस, ऐसा नहीं है कि जस्ट बिकॉज शी यू डोंट सी थिंग्स, यू डोंट सी हर थिंग डूइंग एनीथिंग ऑन हर सेल्फ, वो कुछ कर नहीं रही है. एट सबकॉन्शियस लेवल शी इज वेरी डिटरमाइंड टू टेक एक्शन फॉर हर ड्रीम्स एंड शी इज वर्किंग ऑन इट ऑल्सो. ठीक है, सबकॉन्शियस लेवल में उसकी प्लानिंग चल रही है. शी इज फोकस्ड ऑन हर ड्रीम्स. इवन दो एट अ सर्फेस लेवल इन द 3D प्रोबेबली यू डोंट सी हर टेकिंग लॉट ऑफ एक्शंस, बट सबकॉन्शियस में ना उसकी प्लानिंग चल रही है कि आई हैव टू वर्क ऑन समथिंग, आई हैव टू डू द, मुझे वहां पे जाना है एंड आई मस्ट वर्क ऑन समथिंग. फॉर एग्जाम्पल, इफ समबडी हैज टू पार्टिसिपेट इन अ बॉडी बिल्डिंग, समबडी हैज टू पार्टिसिपेट इन मिस इंडिया, तो उनको पता है कि किस तरह का डाइट लेना है, किस तरह की एक्सरसाइज करनी है, क्या डिसिप्लिन लाना है. तो वही चीज हो रही है सबकॉन्शियस में. शी इज डूइंग इट. पास्ट में हम देख लेते हैं, रिवर्स का कार्ड आ गया है, पेज ऑफ कप. Let yourself be continually surprised by the things called life. तो page of cups in reverse, past में कुछ ऐसी चीजें हुई हैं अभी तक probably so far, जहां पे she was like कि what is life offering me? Life एक के बाद एक ना, जैसे गुगली फेंक रहा हो, चीजें ठीक नहीं हो रही हैं. तो एक काफी तरह का बोलते हैं ना कि एक sadness आ गया था life में page of cups, ऐसे कि कोई कोई उमंग नहीं हो. क्यों? बिकॉज एक के बाद एक चीजें ठीक नहीं हो रही हैं. तो उमंग नहीं है, देयर इज नथिंग लाइक लुकिंग फॉरवर्ड टू लाइफ. ऑलराइट, तो इस तरह का एक मन महसूस के रहना,
और अपने में ही रहना, बिकॉज चीजें ठीक नहीं हो रही हैं, एक के बाद एक कुछ ना कुछ हो जाता है, तो होता नहीं कि उमंग लाइफ से चला जाता है, यू डोंट लुक फॉरवर्ड टू लाइफ, दैट काइंड ऑफ एनर्जी शी वॉज फीलिंग. तो यहां पे भी अगर आप देखो कि वो अपने में ही है, ऐसा नहीं है कि वो किसी और के बारे में सोच रही है कुछ भी.